दोस्तों इस वीडियो में बात करते हैं फनी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोडिंग करें, कहाँ से डाउनलोडिंग करते हैं और दोस्तों और कहाँ पर वीडियो में यूज करते हैं। देखिए दोस्तों वीडियो में तो शॉर्ट वीडियो में यूज होता है, जो जैसे मैं फनी मजाक वीडियो बनाता हूँ शॉर्ट, जैसे आलू बैगन पपीता और अन्य भी शॉर्ट वीडियो, जैसे लाइक करें फॉलो करें और जय बाबा की साउंड इफेक्ट लगा दिया दोस्तों, वीडियो मजा आ जाता है। तो आप भी लाइक करते हो उसको फॉलो करते हो, आपको भी वीडियो अच्छी लगती है। अपने मोबाइल का डाटा ऑन कर लेना, उसके बाद अपने प्ले स्टोर में जाके यहाँ पे सर्च टैब पे सर्च करना है आपको फनी साउंड। तो देखिए दोस्तों जैसे फनी साउंड इफेक्ट लिखकर सर्च करेंगे तो देखिए दोस्तों आपके सामने बहुत सारे ऐप्स आ जाएंगे। तो आपको बहुत सारे ऐप्स डाउनलोडिंग नहीं करना है, क्योंकि बहुत सारे ऐप्स में आपको डाउनलोडिंग करने के लिए किसी में ऑप्शन नहीं है, किसी में है भी है, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ वही करना है ऐप्स। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा नाइगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट, डाउनलोडिंग हो जाएगा दोस्तों आपके सामने ओपन का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए दोस्तों ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको देखिए दोस्तों परमिशन मांगेगा, परमिशन दे देना, अगर नहीं मांगता है तो मत देना दोस्तों। नेट चालू है इसलिए प्रचार के थंबनेल आ रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको दिखा देता हूँ प्ले करके। इस तरह से देखिए दोस्तों आपको डाउनलोडिंग करना है। तो यहाँ से देखिए डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, आप गैलरी में सक्सेस फोन की गैलरी में सक्सेसफुल हो गया होगा दोस्तों। आप अपनी गैलरी में फोन के में जाकर देख सकते हैं दोस्तों। और भी इफेक्ट आपको डाउनलोडिंग करना है इसमें तो जितने ऐप्स में दिए गए हैं उतने ही डाउनलोडिंग कर सकते हो। और भी इफेक्ट डाउनलोडिंग करना सीखना चाहते हो तो नेक्स्ट वीडियो में आने वाली है दोस्तों, उसमें देख लेना। तब तक हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साथ ही बेल का बटन भी दबा लेना। हमारी वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।